कि मोबाइल फोल्डर, एक यूनिवर्सल फोल्डर कितने फोल्डर में लग जाता है, जो एक मोबाइल में कितने फोल्डर लग जाते हैं यूनिवर्सल लिस्ट में, उस सब का देना चाहता हूँ आपको। तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को आ रहे मोबाइल में पहले तो सब्सक्राइब लाइक जरूर करें। तो आपका एक फुल ऑल मॉडल का है, तो चलिए शुरू करते हैं।